दुनिया भर में महामारी का शक्ल इख्तियार कर चुके कोरोना वायरस के हिंदुस्तान में अब तक 31 मामले सामने आ चुके हैं। यही वो वक्त है जब पूरे मुल्क में मौसमी जुकाम और स्वाइन फ्लू अपने चरम पर होता है। जुकाम और स्वाइन फ्लू और कोविड-19 के एक ही साथ आने से लोगों में दहशत का माहौल है। डर के साए में आपको ये भी बता दें कि हर खांसी या जुकाम कोरोना वायरस नहीं है। हिंदुस्तान में कोरोना की दस्तक के बाद डॉक्टरों के पास बुखार, गला खराब होने और कफ से मुतासिर मरीजों की लाइन लग गई है। लेकिन कोरोना के आने के बाद हर कोई इस बात से डरा है कि कहीं वो कोविड-19 से मुतासिर तो नहीं है। ये डर उस वक्त और बढ़ सकता है जब कोरोना का वायरस मुल्क में फैलना शुरू हो चुका हो। लेकिन हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि मौजूदा वक्त में आप कैसे अपने आप को महफूज रख सकते हैं। एक रिपोर्ट दिखाते हैं। चूंकि कोरोना वायरस की अलामत भी कॉमन कोल्ड जैसे ही है, इसमें सर्दी, जुकाम, खांसी और बुखार आता है। लिहाजा आसपास अगर कोई भी खांस या छींक रहा है या किसी को सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो लोग उसे कोरोना वायरस से जोड़कर देख रहे हैं। इस बेहद खतरनाक और जानलेवा वायरस के मद्देनजर आपका बेदार होना जरूरी है, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है। घबराने से आपकी इम्यूनिटी हो जाएगी कमजोर। डर और घबराहट की वजह से किसी भी परेशानी का हल नहीं होता, बल्कि आपके जिस्म में मौजूद स्ट्रेस हार्मोन कार्टिसोल का लेवल बढ़ने लगता है। इस वजह से आपकी इम्यूनिटी यानी बीमारियों से लड़ने की कुव्वत कमजोर हो जाती है और यही मौका मिल जाता है वायरस को आपके जिस्म पर हमला करने का। लिहाजा कोरोना वायरस से घबराने और परेशान होने के बजाय बेदार रहें और वायरस को फैलने से रोकने के लिए जरूरी हिदायत का ख्याल रखें। लेकिन सबसे अहम सवाल ये है कि आखिर कैसे पता चले कि किसी को मामूली सर्दी जुकाम है या फिर कोरोना वायरस। कब करवाना चाहिए कोरोना वायरस का टेस्ट? हल्का बुखार, सर्दी, खांसी होने पर घर में करें आराम। कोरोना वायरस के ज्यादातर मामले कॉमन कोल्ड और फ्लू जैसे ही होते हैं। अगर किसी आदमी को फ्लू के कुछ हल्की अलामत नजर आ रही हो तो उन्हें कोरोना वायरस का टेस्ट करवाने की जरूरत नहीं है। अगर आपको लो ग्रेड फीवर, सर्दी, खांसी है तो घर पर आराम करें और खूब सारा लिक्विड और फ्लूइड लें। हाई ग्रेड फीवर और सांस लेने में तकलीफ होने पर टेस्ट करवाएं। लेकिन जिन मरीजों को हाई ग्रेड फीवर है, सांस लेने में तकलीफ महसूस हो रही है, उन मरीजों को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए और तुरंत डॉक्टर से राब्ता करना चाहिए। दिल्ली के एक मशहूर डॉक्टर मदान के मुताबिक इन्फ्लुएंजा और कोरोना वायरस की अलामत एक जैसे ही है और इसीलिए इस वक्त मेडिकली इन दोनों में फर्क करना मुश्किल है। ऐसे में अगर आपकी नाक बह रही है, हल्का सर्दी जुकाम है, खांसी और बुखार है तो आप ज्यादा से ज्यादा आराम करें, इम्यूनिटी बढ़ाने की कोशिश करें और एंटी वायरल दवाइयों का इस्तेमाल करें। अगर पहले से ही कोई बीमारी है तो हल्के में ना लें। साथ ही साथ अगर डाटा पर नजर डालें तो ये कोरोना वायरस खासतौर से बुजुर्गों को अपना निशाना बना रहा है। ऐसे में अगर आपको पहले से कोई बीमारी है, डायबिटीज, दिल से जुड़ी बीमारी, स्ट्रोक या सांस से जुड़ी बीमारी, तो फ्लू जैसे अलामत को भी हल्के में ना लें और तुरंत डॉक्टर से राब्ता करें। कोरोना वायरस की वैक्सीन बनने में अब भी 8 से 12 महीने का वक्त लग सकता है। जरूरी एहतियात बरतें। अपने हाथों को बार बार साबुन और पानी से धोएं या फिर हैंड सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। अपनी आंख, नाक, मुंह और चेहरे को अपने हाथ से बार बार टच न करें। अपने आसपास सफाई का खास ध्यान रखें। जब तक कोरोना का खतरा है, किसी से भी हाथ मिलाने से बचें। जो लोग भी बीमार नजर आ रहे हैं
उनसे कम से कम 3-4 फीट की दूरी पर रहें। नदीम अहमद, जी मीडिया। हिंदुस्तान में कोरोना के मरीजों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। गुज़िश्ता दिनों गाजियाबाद के एक कारोबारी भी इसी वायरस से मुतासर पाए गए हैं। इसके साथ ही आगरा के 6 में से 5 मरीजों में टेस्ट के बाद कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है। चीन से होते हुए दुनिया के अलग अलग ममालिक में पहुंचा कोरोना अपनी तबाहकारियों से लोगों को डरा रहा है। गुज़िश्ता 72 घंटों में हिंदुस्तान में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद बढ़कर 30 हो गई है, जिसमें सबसे ताज़ा मामला गाजियाबाद का है। मरीज में कोरोना वायरस पाए जाने की तस्दीक हो चुकी है। कोरोना से मुतासिर ये मरीज 23 फरवरी को ईरान की राजधानी तेहरान से वापस लौटा था। यूपी में आगरा के 6 मरीजों में से 5 में वायरस की तस्दीक हुई है। पुणे की लैब ने एक मरीज को निगेटिव करार दिया है। गाजियाबाद का केस जो हमारा अंतिम केस है, 30वां केस है, उनकी ईरान की ट्रैवल हिस्ट्री है। वो उनकी निगरानी की जा रही थी। जब इनको कुछ सिम्टम्स डेवलप हुए बुखार का और सोर थ्रोट का, तो ये 3 मार्च को इन्होंने रिपोर्ट किया आरएमएल में और इनकी जांच हुई और 5 मार्च को इनकी जांच पॉजिटिव पाई गई। मुल्क में फिलहाल 100 लोगों के सैंपल की जांच चल रही है। इनमें से कई नमूनों को फिर से जांच की जा रही है। मुल्क के सभी एयरपोर्ट पर 300 डॉक्टर्स तैनात किए गए हैं। अब तक करीब 7000 फ्लाइट्स से आए लोगों की स्क्रीनिंग की जा चुकी है। मरकजी वजीर बराए सेहत डॉक्टर हर्षवर्धन ने पार्लियामेंट में कोरोना के खतरे से निपटने के बारे में जानकारी दी। उन्होंने कहा कि मुल्क में इसके सद्देबाब के लिए पहले से ही तैयारियां शुरू कर दी गई थीं। India initiated required preparedness and action at field level since 17th January itself. I want to inform this House that the government is taking all necessary measures to prevent the spread of the COVID-19 in India. कोरोना वायरस अब तक दुनिया के मुख्तलिफ 80 ममालिक में फैल चुका है। 14 ममालिक में कोरोना वायरस से 3286 लोगों की मौत हो चुकी है। सिर्फ चीन में ही 3000 से ज्यादा लोगों की जानें गई। दुनिया भर में 95,748 लोगों में कोरोना के जरासीम पाए जाने की तस्दीक हो चुकी है। ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।